अभी गाड़ी में एसी चालू है मेरा, एसी स्विच ऑन है। एसी स्विच ऑन होने के बाद देखो इसका जो आरपीएम कांटा है, देखो कितना जोर से फ्लक्चुएट कर रहा है और बहुत जोर से फ्लक्चुएट कर रहा है। मैं अभी एसी कांटा ऑफ करेगा, देखो हुंडई एलेंट्रा व्हीकल है, एसी कांटा ऑफ करेगा। अभी ऑफ कर दिया एसी। अभी देखो ये अभी फिक्स हो गया। इसमें से एक क्या हो रहा है कि देखो फ्रेंड, इसका जो टोटल बॉडी है उसमें डस्ट हो गया रहेगा और स्पार्क प्लग वगैरह वो भी सर्विस के टाइम में चेंज किया नहीं रहेगा। अभी स्पार्क प्लग वगैरह और फ्यूल का जो पंप का अंदर जो फिल्टर रहता है, फ्यूल फिल्टर बोलते हैं पेट्रोल गाड़ी का, ये गाड़ी में हुंडई में फ्यूल पंप का अंदर रहता है फिल्टर, और दूसरा कोई गाड़ी का बाहर रहता है फ्यूल। इसमें ज़्यादातर टोटल बॉडी जो क्लीन करेंगे तो ये हो जाता है, फिर रीसेट करेंगे तो हो जाता है टोटल बॉडी क्लीन करके। और सेम टाइम में स्पार्क प्लग वगैरह चेंज करना पड़ेगा, ख़राब रहेगा तो हो जाता है। अभी देखो मैं फिर एसी ऑन करेगा, देखो अभी एसी ऑन किया, अभी देखो ये फिर हिलने लग गया। देखो अभी चेक करते हैं स्पार्क प्लग कंडीशन क्या है क्या नहीं। ये स्कैनर लगाया हुंडई का। अभी स्कैनर लगाने के बाद अभी इधर से कुछ कोड शो नहीं कर रहे, देखो इधर से कुछ भी कोड टीसी वगैरह कुछ है ही नहीं स्कैनर में। देखो कुछ भी कोड नहीं है स्कैन करने के बाद। अभी स्पार्क प्लग और टोटल बॉडी चेक करते हैं क्या कंडीशन है। तो स्पार्क प्लग खुलते हैं, अभी खुल के मैं देखेगा क्या कंडीशन है क्या नहीं। अभी देखो इंजन है हुंडई एलेंट्रा 2.0। देखो अभी स्पार्क प्लग खोला, स्पार्क प्लग कंडीशन क्या है, ये देखो दोनों खोला है, कंडीशन देख सकते हो आपने। देखो थोड़ा ख़राब हो गया है स्पार्क प्लग, यानी कि स्पार्क प्लग चेंज करना पड़ेगा। और ये देखो ये ट्रिप देखो क्या है, खिंच गया अभी, क्या देखो कैसा ऊपर ऐसे आगे से देखो कैसा हो गया, देखते हो। यानी कि स्पार्क प्लग चेंज करना पड़ेगा। फ्यूल देखो, एयर फिल्टर भी देखो, एयर फिल्टर भी चेंज करना पड़ेगा। यानी कि क्लीन किया गया है, मैंने ख़राब भी हो गया है, इसको भी क्लीन करके लेना पड़ेगा। अभी टोटल बॉडी खोल के देखते हैं क्या कंडीशन है। टोटल बॉडी का कंडीशन देखो, मैं बोला ना टोटल बॉडी में ज़्यादातर गंदा हो गया रहेगा टोटल बॉडी, इसलिए देखो अभी टोटल बॉडी के देखो कैसा है, पूरा गंदा है। ये क्लीन करना पड़ेगा हमको, क्लीन करके फिर रीसेट करना पड़ेगा। और फ्यूल फिल्टर भी चेंज करना पड़ेगा। देखो ये कंडीशन है टोटल बॉडी का, एक कंडीशन है। देखो टोटल बॉडी क्लीन करके ले लिया। अभी टोटल बॉडी पहले क्लीन करके फिर इसको लगाते हैं, फिर रीसेट मारते देखते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा मेरा हिसाब से। लेकिन स्पार्क प्लग वगैरह भी चेंज करना ज़रूरी है, ख़राब हो गया। अभी इसको क्लीन करके इसको लगा के रीसेट मार के देखते हैं। देखो इधर से सब फिट कर लिया मैंने, अभी टोटल बॉडी फिट कर लिया, कनेक्टर लगा लिया है सब। लगाने के बाद अभी जाते रीसेट मारते हैं। अभी देखो VCI कनेक्ट कर लिया मैंने इधर से। अभी इग्निशन स्विच ऑन है। अभी देखो इधर से सिलेक्शन करना है मेरे को भी। अभी देखो सिलेक्ट किया मैंने, यहाँ पे VCI कनेक्ट कर लिया। अभी बिन नंबर आ गया, इसका कनेक्ट हो गया। अभी मेरे को जाना है SW मैनेजमेंट ऑप्शन में, GTS में। अभी इसको क्लिक किया, अभी वो आएगा। आगे देखो, आगे का ऊपर नहीं दिखा रहा क्योंकि बिन नंबर वगैरह आ जाएगा, इधर से दिखा रहा है। तो देखो इसमें से आएगा, इंजन में आया, देखो सिलेक्ट इंजन है, रीसेट एडेप्टिव वैल्यू, इसको क्लिक करने के बाद देखो इधर से लिखा है रन, लिखा है इधर, लिखा है इग्निशन स्विच ऑन, देन इधर रन। मेरा कंडीशन सब सही है, देखो इंजन ऑफ है और इग्निशन स्विच ऑन है। अभी ओके।
अभी ओके, अभी देखो हो जाएगा अभी। SOW मैनेजमेंट में गया, बाद में एडोप्ट वैल्यू में कंडीशन दिया दोनों, इंजन ऑफ, इग्निशन स्विच ऑन, बाद में रन मारा, रन के बाद अभी चल रहा है। अभी देखो अभी लिखा है रीसेट, देखो इधर भी लिखा है कंडीशन लिखा है, देखो इंजन ऑन, इग्निशन ऑफ, प्रेस रीसेट। देखो अभी रीसेट मारता है मैं, देखो इधर लिखा आर यू श्योर, ओके ओके। इधर लिखा है नीचे, देखो इट हैज़ बीन कंप्लीटेड, प्रेस ओके बटन। अभी ओके करेगा, ओके करने के बाद अभी देखो घूम रहा है। अभी देखो हो गया, रेडी हो गया। अभी मैं स्टार्ट करता हूँ, एक बार इग्निशन स्विच ऑफ करेगा, ये स्टार्ट। अभी देखो हो गया, अभी स्टार्ट करते हैं इंजन को। अभी इंजन स्टार्ट कर दिया हम लोग ने। फिर अभी पहले एसी में थोड़ा चला था तो बहुत पसीना हो गया, मैं पहले कूल हो जाता है थोड़ा, फिर बाद में दिखाते हैं आपको। देखो एसी ऑफ है मेरा, हुंडई एलेंट्रा व्हीकल एसी ऑफ है। अभी देखो इधर इंजन आरपीएम स्टेबल है। पहले क्या होता था, एसी ऑन करने के बाद अनस्टेबल होता था। अभी एसी ऑन कर रहा है मैं, एसी ऑन है। अभी देखो अभी भी स्टेबल हो गया। जब टोटल बॉडी क्लीन कर लिया और रीसेट मार दिया तो देखो इंजन आरपीएम स्टेबल हो गया। अभी देखो अभी फ्लक्चुएट करने अनस्टेबल नहीं हो रहा है, देखो स्टेबल है। अभी एसी ऑन है। थैंक यू फ्रेंड वॉचिंग माई वीडियो।